कल्पना कीजिए एक ऐसी दुनिया की जहां जानवरों के पास नौकरी होती। एक गिलहरी को वित्तीय सलाहकार के रूप में चित्रित कीजिए, जो नग निवेश को विशेषज्ञता से प्रबंधित करती है। वे सर्दी के लिए बचत में कुशल होती, हमेशा ग्राहकों को अपने पोर्टफोलियो को विविधित करने की याद दिलाती। अब एक स्लॉथ को योग प्रशिक्षक के रूप में सोचिए, जो विश्राम की कला सिखाता है। कक्षाएं धीमी गति की होंगी, जो गहरी सांस लेने और ध्यान पर केंद्रित होंगी।